बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टूडेंट्स, लास्ट वीक वी हैव स्टार्टेड अनदर मैनेजमेंट सिस्टम दैट वाज इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट सिस्टम आईएसओ 14000। दिस लेक्चर इज आल्सो बेस्ड ऑन द सेम मैनेजमेंट सिस्टम। एज आई डिस्कस अर्लियर दैट इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट सिस्टम इज आल्सो अ डोमिनेंट एंड इम्पोर्टेंट सिस्टम for ensuring industrial safety. So every organization is responsible towards the safety of surrounding environment. Therefore, an effective environmental management system helps organization to identify, manage, monitor and control their environmental issues. In environmental management system, company follows certain safety programs. For example, air pollution control programs, water pollution control programs, workplace environmental health programs, waste management programs, different type of treatment programs of chemical releases or emissions. So there are a lot of programs that a company and that an organization can follow to save its environment. So we are going to explore something new about this environmental management system. So here is a picture of PDCA cycle. Environmental management system ISO 14000 is also based on this continual improvement methodology. PDCA cycle is a continual improvement methodology. एक ऐसी methodology है जो continuously improvement के ऊपर base करती है. Plan, do, check, act. PDCA cycle. This cycle was developed by Deming. This model is a system-based approach. एक सिस्टम को कैसे कंटिन्यू करना है, कैसे मूव करना है, कैसे उसको बेहतर करना है, वो उसको बेहतर करने के लिए ये अप्रोच बहुत बहुत कारामद है. And it's very important to the implementation of ISO 14000 as well as ISO 9000. Students, look at the PDCA cycle. PDCA cycle explain how to use the standard. PDCA can be briefly described as follow: plan, do, check, and act. Look at the plan. In plan, we establish objectives and process that is necessary to deliver results in accordance with the organizational environmental policy. So here you are fixing your targets, you are clarify your environmental objectives in plan phase. Then in do phase, you implement your processes, you implement your objectives, your planning. In next phase, check. At check phase, you monitor and measures processes against your policy, your targets, your objectives and your other measurements. वो जो चीज़ें आपने तय की हैं प्लानिंग फेज पे, यहाँ पे अब आपने उनके साथ आपने मेजर करना है कि आप कहाँ तक पहुँच रहे हैं. नाउ एट एक्ट फेज यू टेक एक्शन टू कंटिन्यूली इम्प्रूव योर परफॉर्मेंस अगेंस्ट इन्वायरमेंट. अब आपने एक्ट पे आके, दिस फेज पे आके, जब आप अपने परफॉर्मेंस को मेजर कर लेंगे चेक फेज पे, एक्ट पे आके अब आपने प्रिवेंटिव और करेक्टिव एक्शंस लेने हैं कि कहाँ पे आपको मजीद बेहतरी की ज़रूरत है. अगर कहीं पे आपने टारगेट्स अचीव कर लिए हैं तो अब आपने उन टारगेट्स को सस्टेन करने के लिए या पहले से ज़्यादा बेहतर करने के लिए उसमें भी कहीं ना कहीं इम्प्रूवमेंट लेके आनी है. सो ये PDCA साइकिल इज बेस्ड ऑन एनवायरमेंट मैनेजमेंट सिस्टम. ISO 9000 के पीछे भी यही कंटिन्यूअल इम्प्रूवमेंट मेथोडोलॉजी वर्कआउट कर रही है और एनवायरमेंट मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर भी यही मेथोडोलॉजी वर्कआउट कर रही है. Move to the next slide. Here you can see a model of EMS. Environment Management System का एक model है. इस model के अंदर same वही PDCA cycle ही move कर रहा है, ठीक है, बस नाम थोड़े से यहाँ पे different हो गए. So ISO 14000 is based on continual improvement model. वही model है आपका PDCA cycle. ये PDCA साइकिल को हमने इन्वायरमेंट के अंदर फिट किया है. लस्ट जो है वो इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखे जा रहे हैं. अल्टीमेटली रिजल्ट
अल्टीमेटली यहाँ पे भी टारगेट यही है कि कस्टमर सेटिस्फेक्शन अचीव हो, कस्टमर सेटिस्फेक्शन को अचीव किया जाए मैक्सिमम तरीके से. सो लुक एट द इन्वायरमेंट मैनेजमेंट मॉडल. फर्स्ट देयर यू कैन सी इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट पॉलिसी. हेयर यू नीड अ स्ट्रॉन्ग एंड क्लियर इन्वायरमेंटल पॉलिसी बिकॉज पॉलिसी इज अ स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ डेवलपिंग योर इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट सिस्टम. आपने अपना जो इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट सिस्टम डेवलप करना है उसकी एक पॉलिसी की डेवलपमेंट आप यहीं से करेंगे इस फर्स्ट फेज से. दिस इन्वायरमेंटल पॉलिसी इज बेसिकली ऑर्गेनाइजेशन कमिटमेंट टू द इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस. आप अपनी इन्वायरमेंट के परफॉर्मेंस को या इम्पैक्ट्स को किस हद तक कम करना चाहते हैं, आपका ये एम जो है, ये कमिटमेंट जो है आपकी पॉलिसी ही से शो होगी. नेक्स्ट कम टू द प्लानिंग फेज. अब प्लानिंग जो है, इन प्लानिंग फेज यू यूजुअली आइडेंटिफाई योर कंसर्न. आपके क्या इश्यूज हैं इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, कोई लीगल इश्यूज हैं या रिक्वायरमेंट्स हैं ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर जो आ रही हैं, या आपकी ऑर्गेनाइजेशनल प्रोसेसेस के इम्पैक्ट हैं, एक्टिविटीज़ के इम्पैक्ट हैं वर्कर्स के ऊपर, कस्टमर के ऊपर या इन्वायरमेंट के ऊपर. यहाँ पे अब आपने उन चीज़ों को जहन में रखते हुए, अपने उन कंसर्न को जहन में रखते हुए अपनी प्लानिंग को डेवलप करना है. यू हैव टू डेवलप योर ईएमएस ऑब्जेक्टिव्स, इन्वायरमेंट मैनेजमेंट सिस्टम के ऑब्जेक्टिव्स को, टारगेट्स को डेवलप करना है, प्रोसेसेस की डेवलपमेंट करनी है, प्रोसीजर्स को डेवलप करना है कि अब आप अपने उस प्लानिंग को पूरा करने के लिए किस तरीके से काम करेंगे, कहाँ कहाँ बेहतरी लेके आनी है. ये आपको अपने प्लानिंग फेज पे ही चीज़ों को क्लियर करना है. देन कम टू द इम्प्लीमेंटेशन फेज. एट दिस फेज वी एग्जीक्यूट अवर प्लान्स बाई डिवेलपिंग ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर. हम ऑर्गेनाइजेशन को एक स्ट्रक्चर उसका डेवलप करेंगे जिसमें हम रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ रिस्पॉन्सिबल पर्सन, हम किन पे जिम्मेदारी डालेंगे, कौन इस प्रोजेक्ट को लेके चलेगा, उनकी आइडेंटिफिकेशन करेंगे. ठीक है, फिर हम इस चीज़ को भी देखेंगे कि अवेयरनेस को कैसे फैलाना है. अपने टारगेट्स को अचीव करने के लिए सभी को अपने साथ लेके चलना है, उनको अवेयरनेस कैसे देनी है, उनको कैसे ट्रेनिंग हमने क्रिएट करनी है, उनके अंदर ट्रेनिंग के थ्रू उनके अंदर वो चीज़ क्रिएट करनी है जो इस सिस्टम को लेके चले. कम्युनिकेशन रखनी है, उस कम्युनिकेशन में हमने क्या टारगेट्स रखे हैं वो सबको कम्युनिकेट करना है, पर्सोनल तक, निचले लेवल तक वो चीज़ों को कम्युनिकेट करना है. फिर साथ साथ आपने अपनी डॉक्यूमेंटेशन अरेंज करनी है, पॉलिसी जब जब बनी है क्या क्या चीज़ें उसमें ऐड हुई हैं सबका रिकॉर्ड रहे. और डॉक्यूमेंटेशन जो है वो आपकी रिकॉर्ड कीपिंग है, आपकी ऑडिट के लिए काम आएगा. वहीं से आपको बहुत सारे पॉइंट्स मज़ीद मिलेंगे बेहतरी के लिए. अब आपने ऑपरेशंस को कैसे कंट्रोल करना है, इम्प्लीमेंटेशन फेज पे आपने उसका सारा रिकॉर्ड भी रखना है अपने पास. मुख्तलिफ एमरजेंसी के पॉइंट पे, जब मुख्तलिफ किस्म की एमरजेंसी कॉन्टीजेंसी सिचुएशन क्रिएट हो वहाँ पे कैसे एक्शन लेना है, अब यहाँ पे आपने उन सारी चीज़ों को तय करना है. ओके, नेक्स्ट आइए आपकी चेकिंग एंड करेक्टिव एक्शन फेज. रेगुलर मॉनिटरिंग इज वेरी मच असेंशियल फॉर कीपिंग सिस्टम ऑन ट्रैक. एक सिस्टम को ट्रैक पे रखने के लिए मॉनिटरिंग सिस्टम बहुत ज़रूरी है. ठीक है, चीज़ों को डॉक्यूमेंट करना, लिखना, रिकॉर्ड करना, उनकी चेकिंग करना, साथ साथ ऑडिट करना, वो बहुत ज़रूरी है. अब यहाँ पे आप वही काम कर रहे हैं, आपने रिजल्ट्स को मॉनिटर करने के लिए चीज़ों को राइट डाउन कर रहे हैं. अगर कोई चीज़ प्लानिंग के एंड मुताबिक नहीं हो रही उसको इसी जगह पे ही ठीक करने की कोशिश की जाए, कहीं पे ऑडिटिंग की ज़रूरत पड़े तो रिकॉर्ड आपके पास मौजूद हो, वो आपको हेल्प करे. ठीक है, फिर आगे आ जाइए मैनेजमेंट रिव्यू. अब आपका ये पूरा प्लान को चेक एक्ट हुआ है, पूरा प्रोसेस कहाँ पे चीज़ों की बेहतरी हो, अब यहाँ पे आपने टॉप मैनेजमेंट को अपने साथ लेके चलना है. ठीक है, टॉप मैनेजमेंट को इन्वॉल्व करना है, उसको इस पूरे प्लान डू चेक एक्ट में लेके आना है, उसको उसका कंसर्न यहाँ पे हाई रखना है. सो यहाँ पे आपको मैनेजमेंट रिव्यू की ज़रूरत पड़नी है. ये इंटरवल के साथ ही आपको बार बार ये रिव्यू करने हैं ताकि कहीं पे भी तब्दीली की ज़रूरत पड़ती है, किसी डिसीजन मेकिंग की मज़ीद ज़रूरत पड़ती है, किसी प्लान को, किसी ऑब्जेक्टिव को मॉडिफाई करने की ज़रूरत पड़ती है, तो फ़ौरन जो है वो हाई अप्स की मदद से, टॉप मैनेजमेंट की मदद से ये काम पॉसिबल हो जाए. कहीं पे रिसोर्सेज की ज़रूरत है, रिसोर्सेज की प्रोवाइडेशन जो है वो आपकी टॉप मैनेजमेंट की तरफ से होनी है, तो वो फ़ौरन जो है इसमें उस चीज़ का एहसास करते हुए फ़ौरन
फौरन चीज़ों को रिलीज कर दे। सो मैनेजमेंट रिव्यू जो है इस पूरे कंटिन्यूअल इम्प्रूवमेंट मॉडल की जान है, रूह है, ठीक है। उनकी इन्वॉल्वमेंट इस पूरे प्रोसेस के लिए बहुत ज़रूरी है। तो ये EMS मॉडल जो है बेसिकली हमारा वही प्लान डू चेक एक्ट ही है। आगे फर्दर स्लाइड्स में इन्हीं की नेक्स्ट डिटेल ही आएगी। अच्छा जी, ये आ गई है पॉलिसी। टॉप मैनेजमेंट शुड सेट इन प्लेस प्रोसीजर्स टू डिफाइन डॉक्यूमेंट्स एंड इंडोर्स अ फॉर्मल इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट सिस्टम फॉर एन ऑर्गेनाइजेशन। टॉप मैनेजमेंट ने एक पॉलिसी की डेवलपमेंट करनी है पूरे इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट सिस्टम के लिए। सो अ पॉलिसी डिफाइंस एन ऑर्गेनाइजेशन कमिटमेंट टूवर्ड्स द हेल्दी इन्वायरमेंट। ऑर्गेनाइजेशन के इन्वायरमेंट की सेफ्टी के लिए एक डेवलपमेंट ऑफ पॉलिसी करनी है। स्ट्रॉन्ग क्लियर इन्वायरमेंटल पॉलिसी कैन सर्व एज अ स्टार्टिंग पॉइंट फॉर डेवलपिंग एन EMS। सो द पॉलिसी शुड क्लियरली आउटलाइन द रोल्स एंड एक्सपेक्टेशंस फॉर द ऑर्गेनाइजेशन एज वेल एज इट्स पर्सनल। इस पॉलिसी में जो टारगेट्स हैं, जो रोल्स हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, एक्सपेक्टेशन एक दूसरे से जो बनाई गई हैं, वो सारी की सारी क्लियरली मैंशन करनी पड़ती हैं। पॉलिसी शुड बी डिवेलप विद द कॉन्सेंट ऑफ ऑल स्टेक होल्डर्स। एक पॉलिसी की डिवेलपमेंट में सारे स्टेक होल्डर्स की कॉन्सेंट बहुत ज़रूरी होती है। एंड इट शुड बी एवेल्यूएटेड रेगुलरली एंड मोडिफाइड टू रिफ्लेक्ट चेंजिंग इन्वायरमेंटल प्रायोरिटीज। और अगर इसमें कहीं पर भी कुछ तब्दील करने की ज़रूरत पड़े तो वो करनी चाहिए, बिकॉज के जो भी करंट इश्यूज हों, करंट चैलेंजेस हों, उनको भी एड्रेस करना पॉलिसीज में बहुत हद तक ज़रूरी है। सो ये हुई इन्वायरमेंट पॉलिसी स्टार्टिंग पॉइंट। प्लानिंग करेंगे आप, प्लानिंग इज अ पार्ट ऑफ ऑल एलिमेंट्स ऑफ मैनेजमेंट सिस्टम। ये हर जगह पे प्लानिंग अहम है। सो प्लानिंग इज इक्वली इम्पॉर्टेंट ऑल्सो विद द कॉन्सेप्ट ऑफ इन्वायरमेंट। वाइल प्लानिंग बेस्ट ऑब्जेक्टिव एंड टारगेट्स आर डिवेलप एंड बेस्ट प्रोसेस एंड प्रोसीजर्स आर डिवेलप अकॉर्डिंगली। तो हम अपने प्लानिंग फेज में जो बेस्ट सूटेड ऑब्जेक्टिव एंड टारगेट्स हैं उनको डिवेलप करते हैं, और उसको कम्प्लीट करने के लिए हम प्रोसीजर्स और प्रोसेस को भी डिवेलप करते हैं इसी फेज में। सो इन द प्लानिंग फेज ऑफ EMS वी विल आइडेंटिफाई इम्पैक्ट ऑन इन्वायरमेंट। हमारे इन्वायरमेंट पे क्या इम्पैक्ट है हम वो भी देखेंगे। साथ साथ वी डिटरमाइन विच ऑफ दोज इम्पैक्ट आर सिग्निफिकेंट। फिर हम साथ साथ ये भी देखेंगे कि कौन से इम्पैक्ट जो है ना वो ज़्यादा अहम है, उनके लीगल और अदर प्रस्पेक्टिव चेक करेंगे। एंड देन वी सेट ऑब्जेक्टिव, ठीक है। हम ओवरऑल फिर अपने ऑब्जेक्टिव्स को सेट करेंगे, टारगेट्स को भी डिफाइन करेंगे कि हमने अपने ऑब्जेक्टिव्स लॉन्ग टर्म और टारगेट्स हमारे विद रिस्पेक्ट टू शॉर्ट टर्म कि हम ऐसा ऐसा फेस वाइज कैसे कैसे अपना काम करेंगे। क्वान्टिफिएबल फिगर हम अपने आइडेंटिफाई करेंगे टारगेट्स में टू मिनिमाइज आवर इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस एंड एस्टैब्लिश एक्शन प्लान्स टू मीट द ऑब्जेक्टिव्स एंड टारगेट्स। इम्प्लीमेंटेशन एंड ऑपरेशन फेज, यहाँ पे सॉरी डू इम्प्लीमेंटेशन ऑपरेशन फेज, यहाँ पे आप अपनी चीज़ों को इम्प्लीमेंटेशन की तरफ जाएंगे बच्चों। देखिए, हम जब कोई भी काम डू करते हैं तो वी नो आवर पोजीशन, हम कितने पानी में हैं, हमारे रिस्क क्या हैं, हमारे कैपेबिलिटी क्या हैं, हम उनसे बहुत हद तक अवेयर होते हैं। सो एट दिस फेज वी हैव टू एग्जीक्यूट आवर प्लान सिस्टमेटिकली। हमने जो प्लान किया है अब हमने उसको फेज वाइज इम्प्लीमेंट भी करना है। ऑर्गेनाइजेशन शुड मेक अरेंजमेंट टू इम्प्लीमेंट इट्स पॉलिसी टू इम्प्लीमेंट मेजर्स टू कंट्रोल रिस्क। फॉर दिस ऑर्गेनाइजेशन नीड टू डिवेलप इट्स स्ट्रक्चर, एक प्रॉपर स्ट्रक्चर डिवेलप करेगी ऑर्गेनाइजेशन। जब आपने कोई भी चीज़ परफॉर्म करनी है तो उसके लिए आपको एक प्रॉपर स्ट्रक्चर चाहिए, कौन किसके साथ मिलकर काम करेगा, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, क्या अथॉरिटीज़ हैं और क्या आपकी अकाउंटेबिलिटीज पैटर्न होंगे, वो सबको डिफाइन करना पड़ेगा। हियर यू विल डू दिस। आगे आ जाए चेकिंग फेज पे। रेगुलर मॉनिटरिंग इज अ की टू कंटिन्यूअल इम्प्रूवमेंट एंड टू इंश्योरिंग दैट EMS विल कंटिन्यू टू मीट ऑर्गेनाइजेशनल नीड्स ओवर टाइम। अब आपको मॉनिटरिंग भी करनी है रेगुलर, बिकॉज यही मॉनिटरिंग जो है ये आपके सिस्टम को कंटिन्यू रखेगी, ऑन ट्रैक रखेगी। इट इज़ रिक्वायर्ड टू मेंटेन असेंशियल डॉक्यूमेंटेशन। इसी चेकिंग में आप अपनी असेंशियल डॉक्यूमेंटेशन भी बनाएंगे, कंप्लीट करते जाएंगे साथ साथ। ऑर्गेनाइजेशन मस्ट एस्टैब्लिश अ सिस्टम टू इन्वेस्टिगेट इंसिडेंट्स एंड टेक अप्रोप्रिएट एक्शन। अगर किसी भी किस्म के कोई अनप्लेजेंट वाकयात होते हैं तो आप उनकी भी रिकॉर्ड कीपिंग करें, और उस वक्त आपने क्या एक्शन लिए वो भी राइट डाउन करें।
और साथ रिस्क को आप कैसे हैंडल करेंगे, आप उसको भी राइट डाउन करें. सो कीप ऑडिट रिकॉर्ड फॉर ऑडिट एंड करेक्टिव एक्शंस हेल्प एन ऑर्गेनाइजेशन टू मेक फर्दर इम्प्रूवमेंट्स. लास्ट पॉइंट, मैनेजमेंट रिव्यू. द फाइनल स्टेज क्रिएट्स अ लूप ऑफ कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट फॉर अ कंपनी. ये कंपनी के कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट के एक पर्पस को जिंदा रखती है. वो है आपकी टॉप मैनेजमेंट को EMS में डालना, टॉप मैनेजमेंट की इन्वॉल्वमेंट को इंश्योर करना. टॉप मैनेजमेंट शुड रिव्यू EMS एट रेगुलर इंटरवल्स टू इंश्योर इट्स कंटिन्यूइंग सुटेबिलिटी टू डिफाइन डेफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस. अब आपने मैनेजमेंट के साथ मिलके मजीद इंप्रूवमेंट जो है वो तय करनी है कि कहाँ कहाँ पे मजीद इंप्रूवमेंट की जरूरत है. ओके स्टूडेंट, दिस इज अ सर्टिफिकेशन प्रोसेस फॉर EMS. आप ये EMS को कैसे सर्टिफाई करेंगे, कैसे उसकी सर्टिफिकेशन की तरफ मूव करेंगे, स्टेप बाई स्टेप यहाँ पे चीजें मौजूद हैं. और आगे मूव करते हैं. एक वर्क हेल्दी वर्क इन्वायरमेंट बहुत ज़रूरी है वर्कर्स के लिए. उनकी प्रोडक्टिविटी को इन्हेंस करने के लिए एक अच्छा इन्वायरमेंट बहुत ज़रूरी है. ठीक है, प्रोडक्ट की क्वालिटी पे भी इटसेल्फ बहुत ज़्यादा डिपेंड हम कर रहे होते हैं कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इन्वायरमेंट के लिए इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस में कैसी है. टेम्परेचर, वेंटिलेशन, नॉइज, नॉट नोस नॉइज एंड लाइटिंग आर ऑल फैक्टर्स इन द वर्क डिज़ाइन. A reasonable workplace is essential for industrial setup. Organization must focus on safety. So this system, ये system भी एक industrial safety के लिए बहुत ज़रूरी है. Modern working environment reduce risk through investment in protective measurements and clear strategy. Organization must ensure that relevant environmental impact associated with business processes should be analyzed and reported and must be optimized. So this is ऑल अबाउट इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट सिस्टम. कुछ हम पहले पढ़ चुके थे, कुछ मजीद जो बातें थी वो इस स्लाइड में मैंने आपके लिए रिकॉर्ड कर दी हैं फॉर रिकॉर्ड पर्पज़. एंड सून आई विल अपलोड दिस स्लाइड. थैंक यू सो मच स्टूडेंट्स.